Good morning, students. How are you? You know very well which chapter is going on. The Revolt of 1857. In the previous video, we have discussed about the what were the causes of the Revolt of 1857. Political, social, economic causes, military causes, and after that we have discussed immediate cause also. In the immediate cause, what was the introduced by the British Army? Enfield rifle. And the Indian sipis refused to. We will not use that cartridge. And after that, who opposed in the first Barakpur Army, 34th Infantry Regiment, who was Mangal Pandey. After that, he was captured by the Britishers and hanged. After that, that revolt spread to Barakpur to Meerut on 10th May 1857 and from Meerut to Delhi. And where they declared the Bahadur Shah Zafar as their Mughal emperor to the leader. We were discussing about and where were... That revolt extend, yani ki revolt kahan kahan phaila. I mean, we have discussed about the Delhi and Kanpur area also in the detail. Today we will discuss about first Jhansi and after that Lucknow. First we will see Jhansi. In Jhansi, who led the revolt? Rani Lakshmibai with Tatya Tope. Who was the Tatya Tope? Tatya Tope was the commander of Rani Lakshmibai. Before that, ki why? Rani Lakshmibai was not happy with the Britishers. Firstly, we understand the history. She became widow at the age of 50. But after that, she didn't accept the British atrocities and challenged them. How? She became widow at the age of 15. And after that, she didn't accept the British atrocities. British kehte hain chahte unko unhone sahni ke challenge them. Aur unke upar awaaz uthai, challenge kiya. How? Because after the death of her husband, she had adopted a son, but then Governor General Lord Dalhousie refused to give the rule of Jhansi as the adopted child, and Jhansi was annexed to the British Empire. Isse Jhansi ko kahan mila liya gaya? British Empire mein mila liya gaya. When the revolt started against the British, Rani Lakshmibai also participated in it, and she fought very bravely, courageously. But yet she was defeated by the English forces. She fought very bravely and courageously against the Britishers. After that, she defeated by the English forces. How? Due to the traitors in her own camp. Traitors of the Rajdrohi, or we can say that the Deshdrohi. Loyal nahi hona apne malik ke prati. And after that, the Rani Lakshmibai ran away to Kalpe. Rani Bai wahan se, Jhansi se kahan chali gayi? Kalpe. The English general. And who followed that? English journal Sir Hugh Rose. तो इस English यहाँ पर main important है कि English journal कौन था यहाँ पे जो रानी लक्ष्मीबाई के साथ इन्होंने revolt किया Sir Hugh Rose followed both the रानी of Jhansi and Tatya Tope from Kalpe she went to Gwalior. ये कह रहे हैं ना जैसे ही British forces ने इसको हराया तो Jhansi से कहाँ चली गई Kalpe. Kalpe से क्या हुआ from Kalpe she went to Gwalior. और कल्पी से कहां चलेगी ग्वालियर में एंड सीज इट फ्रॉम सीज का मतलब ना छीन लेना कैप्चर कर लेना इट फ्रॉम सिंधिया ग्रेट सपोर्टर ऑफ द ब्रिटिश. और सिंधिया क्या थे उस समय किसके सपोर्टर थे ब्रिटिशर्स के. उन्होंने उसे क्या कर लिया वहां पर पहुंचकर कल्पी से ग्वालियर वहां अपने कब्जे में ले लिया ग्वालियर फोर्ट को. आफ्टर बट रानी लक्ष्मीबाई वॉज डिफिटेड एंड किल्ड इन जून 1858. सी फोर्ट वेरी ब्रेवली करेजियसली बहादुरी से लड़ते हुए वो कब वीर गति को प्राप्त हो गई युद्ध भूमि में किल्ड इन जून 1858. तात्या टोपे एस्केप टू द जंगल्स. और तात्या टोपे क्या हुआ तात्या टोपे एस्केप टू द जंगल्स ऑफ सेंट्रल इंडिया एंड कंटिन्यू टू फाइट ए गोरिल्ला वॉर. सेंट्रल इंडिया के फॉरेस्ट में चले गए थे तात्या टोपे एंड वहां से वो छुपकर हिडन वॉरफेयर यानी छुप छुप कर विद द सपोर्ट ऑफ मेनी ट्राइबल्स एंड पीजेंस पीजेंस और ट्राइबल कम्युनिटीज के साथ मिलकर वो उनके ब्रिटिशर्स के ऊपर अटैक करते. बट आफ्टर दैट ही वाज आल्सो कैप्चर्ड ट्राइब एंड किल्ड इन अप्रैल 1859. और कौन से ईयर में तात्या टोपे मारे गए अप्रैल 1859 में. बट सर ह्यूग रोज ने रानी लक्ष्मीबाई को कितने अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया है द बेस्ट एंड ब्रेवेस्ट मिलिट्री लीडर ऑफ द रिबेल. यानी कि जो ये रिवोल्ट हुआ उसमें बेस्ट एंड ब्रेवेस्ट मिलिट्री लीडर जो मिलिट्री लीडर है क्योंकि उसने बहादुरी से और कितनी एज थी जब वो वीडो हुई उस समय 15 इयर्स तक मतलब इसके बावजूद भी उन्होंने ब्रिटिशर्स के चैलेंजेस को एक्सेप्ट किया
मतलब उनकी एट्रोसिटी को एक्सेप्ट नहीं किया, उनके खिलाफ आवाज उठाई और लॉर्ड डलहौजी ने मना कर दिया कि अपने जो अडोप्टेड सन है उसको हम झांसी पर नहीं बैठने देंगे, झांसी की गद्दी पर नहीं बैठने देंगे, उसको रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया गया। तो व्हेन द फोर्ट यानी कि व्हेन द रिवोल्ट स्टार्टेड अगेंस्ट द ब्रिटिश, रानी लक्ष्मीबाई आल्सो पार्टिसिपेटेड इन इट एंड शी फोट वेरी ब्रेवली एंड करेजियसली। तो दीज आर द पॉइंट्स वी हैव डिस्कस अबाउट द झांसी। तो डिस्क्राइब that is the most important in most of the competitional exam that question asks, who said these words regarding the Lakshmibai, the best and bravest military leader of the rebel, the Sir Hugh Rose. Now we will discuss about the Lakhnau revolt started, and in the Lakhnau led the revolt, Begum Hazrat Mehak led the revolt, she was assisted by the Sahib Begum Modi and Mehdullah. जो भी पैसा देना है वो यूज करते ब्रिटिश, यानी कि वहां पर जो नवाब लोग क्या था सेंड होंगे यानी कि नाम मांगते हैं ब्रिटिशर्स। नाउ व्हाट दे वर थिंकिंग कि वी शुड टेक ओवर द डायरेक्ट कंट्रोल टू अवध, उन्होंने सोचा कि हमें डायरेक्ट अब किसको पर अब कंट्रोल कर लेना चाहिए अवध पर। तो वहां पर उस समय कौन चीफ कमिश्नर था, हेनरी लॉरेंस, उसके नेतृत्व में क्या हुआ ट्रूप्स आगे बढ़ी और उस समय गवर्नर जनरल कौन था लॉर्ड डलहौजी। तो 1856 में ये क्वेश्चंस भी आप डिस्कस करें कि कौन सी ऐसी टेरिटरी थी जो ब्रिटिश के द्वारा लास्ट की एनेक्स की गई, कौन सा था अवध। 1856 में अवध को ले लिया गया। अब क्या क्या जो वहां पर नवाब कौन थे, वाजिद अली शाह, नवाब वाजिद अली शाह को क्या किया गया एग्जाइल करके कहाँ भेज दिया कलकत्ता। और जो वहां से जो सिपाही थे जो सोल्जर्स थे अब उनको क्या हुआ रिसेंटली दे वर एंटर की द ब्रिटिशर्स लखनऊ की तरफ बढ़े वहां की तरफ। तो धीरे धीरे क्या हुआ और उसी समय क्या हुआ जो नवाब के बेटे थे उनकी जगह पर किसको नवाब बना गया वहाँ के जो सोल्जर्स थे उनको भी काफी गुस्सा आया हुआ था इस चीज के ऊपर। और उस समय कौन से ब्रिटिश ऑफिसर्स ने इस रिपोर्ट में सपोर्ट किया था, ब्रिटिश ऑफिसर्स को जिसमें हैवलो टेम्पल्स एंड जेम्स नाइट टेम्पल, हैवलो टेम्पल्स एंड जेम्स नाइट। नाउ द सिपाही रोज इन रिवोल्ट ऑन 13th में, सिपाहियों ने यहाँ पर रिवोल्ट कब स्टार्ट कर दिया 13th में 1857 दे सरेंडर्ड द रेजिडेंसी वेयर ऑल यूरोपियंस हैड टेकन रिफ्यूजी। Then began the long siege by the Sipahis for 8 months. The Sipahis were inspired by Begum Hazrat Mehak and Maulvi Ahmedullah Sir Henry. After Henry Lawrence died during this period, the fate of the revolt was decided by the failure of the Sipahis in Awadh. So they were in number. They failed to remove the British. हालांकि नंबर में भी ज्यादा थे soldiers, पर फिर भी वो British को हराने में ना कामयाब रहे। उसके बाद क्या हुआ बेगम हजरत महल एस्केप टू नेपाल, और बेगम हजरत महल बचे अपने आप को बचाते बचाते कहाँ पहुंच गए नेपाल में जाकर उनको शरण लेनी पड़ी। इनके अलावा ये सब जो लिखना लखनऊ डिस्कस किया, कानपुर किया, झांसी के बारे में किया, दिल्ली, उसके अलावा भी कुछ ऐसे प्लेसेस थे जहाँ पर छुट्टों की घटनाएं घटी थी और काफी लीडर्स ने इसके लिए सपोर्ट किया। अदर इम्पोर्टेंट लीडर्स ऑल्सो खान बहादुर खान इन्होंने कहा लेट किया इस रिपोर्ट को बरेली में, मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद, आजीबुल्ला खान ने फतेहपुर में, और देवी सिंह ने कहा कि लेट किया रिपोर्ट को मथुरा में, और कदम सिंह ने इन्होंने कहा लेट किया रिपोर्ट को मेरठ में, अलाहाबाद और बनारस में किसने किसने किया मौलवी यासर अली, और बिजनौर में मोहम्मद खान ने किया। आरा आरा कहाँ पर ऐसी बिहार में, मोस्टली ये तो यही पूछा जाता है बिहार में किसने किया कुंवर सिंह, और वैसे केस अगर सिटी का नहीं पूछते तो आरा, और यहाँ पर किसने किया कुंवर सिंह एंड अमर सिंह, ओडिशा में सुरेंद्र साही एंड
उज्जवल साहिब और कुल्लू में किसने किया राजा प्रताप सिंह, यानी कि ये इम्पोर्टेंट हमने डिस्कस किया लीडर्स के, इन लीडर्स के साथ बात में कैसे हुआ, और इसमें हमने ये भी डिस्कस किया कि कौन कौन से ब्रिटिश ऑफिसर्स इसमें मेल थे जिन्होंने इस रिवेल को सप्रेस करने में मेन इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। इंग्लिश अथॉरिटी रीस्टैब्लिश इन इंडिया इंडिया ड्यूरिंग जुलाई दिसंबर 1858, यानी कि जो इंग्लिश अथॉरिटी थी उसमें वापस आते आते कौन से मंथ में जुलाई दिसंबर के बीच में और कौन से ईयर में कैप्चर कर लिया हमारे गेट पर 1858। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट व्हाट वर द कॉजेस ऑफ फेलियर इन वर्ल्ड वॉर 1857। नाउ वी विल डिस्कस द कॉजेस ऑफ फेलियर कि वाई द रिवोल्ट ऑफ 1857 डिडंट सक्सेसफुल। फर्स्ट, रिवोल्ट वॉज कन्फाइंड टू ए लिमिटेड एरिया, इट मीन्स द रिवोल्ट डिडंट स्प्रेड ऑल द पार्ट्स ऑफ इंडिया टूगेदर इन ओनली नॉर्दर्न एंड सेंट्रल इंडिया, इट वॉज स्प्रेड एंड मोस्ट स्टेट्स लाइक सिंध, पंजाब, कश्मीर, राजपुताना एंड द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स डिड नॉट टेक पार्ट इन द स्ट्रगल, यानी इन एरिया में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट डिडंट टेक पार्ट इन द स्ट्रगल, इट मीन्स द सिख्स एंड द गोरखास, इन्होंने किसकी हेल्प की, हेल्प द ब्रिटिश। सेकेंड पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट समझ के, रिवोल्ट वॉज कन्फाइंड टू लिमिटेड एरिया में, तो मेनली यू कैन से दैट द नॉर्दर्न एंड सेंट्रल इंडिया और अदर पार्ट्स वर रिमेन। सेकेंड, लैक ऑफ नेशनल फीलिंग अमंग द इंडियंस, इट मीन्स इट वॉज नॉट सपोर्टेड बाय ऑल ग्रुप्स and sections of society. Some were openly supportive of the British and turned the rebels in, like native rulers like Scindia, Holkers and the Nizams, who remained loyal to the British. यानी कि सभी इंडियंस के बीच में क्या नहीं आई थी, नेशनल फीलिंग डेवलप नहीं थी, जैसे कुछ हमारे नेटिव रूलर्स थे सिंधिया, होलकर एंड द निजाम्स, who remained loyal to the British. वो किसके प्रति ईमानदार बने रहे, ब्रिटिशर्स के खिलाफ। एक क्या था हमारा, लैक ऑफ एबल एंड कॉमन लीडरशिप, एबल लीडर नहीं चूज किया हमने, बहादुर सर सेकंड उनकी एज ऑलरेडी कितनी हो चुकी थी 82, तो यानी कि देयर वाज नो प्रॉपर आइडियोलॉजी और स्ट्रेटेजी, हमारे पास ना कोई प्रॉपर लीडर था ना कोई स्ट्रेटेजी थी विच कुड हेल्प द रिबेल्स इन सिस्टमेटिक अटैक, ताकि हम सिस्टमेटिक ढंग से अटैक कर पाए ब्रिटिशर्स के ऊपर। लैक ऑफ गुड एंड मॉडर्न वेपन्स, इसका मतलब क्या है, द रिबेल्स वर शॉर्ट ऑफ वेपन्स एंड फाइनेंसेस, हमारे पास गुड क्वालिटीज के वेपन्स नहीं थे एंड देयर मिलिट्री टेक्निक्स वर आल्सो आउटडेटेड, और ब्रिटिशर्स वर यूजिंग द गुड क्वालिटी टेक्निक्स, यानी गुड वेपन्स दे वर यूजिंग। लैक ऑफ प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द रिवोल्ट, यानी कि वी डिडंट थिंक अबाउट दैट कि वी शुड मेक ए प्रॉपर अरेंजमेंट, यानी प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन शुड बी देयर ऑफ दैट रिवोल्ट, लैक ऑफ प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन। Lack of coordination between सिपाहीज, peasants, जमींदार and other classes, यानी कि जो हमारे सिपाही, peasants, जमींदार and other classes थे उनके बीच में भी proper coordination नहीं हो पाया, क्यों, सब अपने अपने beneficial के लिए लड़ रहे थे, अपने अपने rights के लिए लड़ रहे थे कि उनको ये problem थी तो हमें ये करना है, उनको ये problem है तो हमें ये करना है। ये आगे समझो, तो lack of proper organization of the revolt, यानी कि proper organization का मतलब यहाँ पर क्या था, रिवोल्ट की वैसे फिक्स डेट तो क्या रखी गई थी 31 में, ताकि एक साथ सब जगह बैठे, पर बैरकपुर छावनी में ऐसा हुआ कि मंगल पांडे ने मना किया इंटेल राइफल को, रिफ्यूज कर दिया आईएमएम यूज, तो उसके बाद वो मेरठ पहुंच गया, मेरठ से दिल्ली, इसी के बीच में ब्रिटिशर्स को टाइम मिल गया कि कैसे इनको, मतलब यहीं पर इनके प्रॉपर एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, प्रॉपर स्ट्रेटेजी नहीं है, तो उस रिवोल्ट को सप्रेस करने में, यानी 1857 रिवोल्ट को सप्रेस करने में इनको काफी टाइम मिल गया और कुछ हद तक वो सफल भी रहे इसमें काफी। नाउ व्हाट वाज द सिग्निफिकेंस, द इम्पोर्टेंट एलिमेंट इन द रिवोल्ट ले इन हिंदू मुस्लिम यूनिटी, इसका मेन इम्पोर्टेंट एक रिजल्ट यह है कि इसमें क्या दिखाई दिया, इस रिवोल्ट के अंदर हिंदू मुस्लिम यूनिटी दोनों के अंदर एक एकता की भावना दिखाई दी। इट नो डाउट बिगेन एज ब्रिटिश रूल, सॉरी इट नो डाउट बिगेन ए म्यूटिनी ऑफ सोल्जर्स, हालांकि सिपाहियों का एक विद्रोह शुरू हुआ था सोल्जर्स का, बट सून टर्न इन टू ए रिवोल्ट अगेंस्ट ब्रिटिश रूल इन जनरल, लेकिन धीरे धीरे अब लोगों ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ आवाज उठाना शुरू कर दिया था। यहाँ तो हम कह सकते हैं कि मेन कारण तो क्या था, क्योंकि सोल्जर्स ने अपोज किया था सिपाहीज ने, तो यानी कि म्यूटिनी ऑफ सोल्जर्स कहा गया, बट सून टर्न, लेकिन धीरे धीरे इसमें कन्वर्ट हो गया अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल इन जनरल। तो इन दैट पैराग्राफ वी हैव डिस्कस कि व्हाट वर द
causes of the failures of the revolt of 1857 and why that revolt was not successful that time. First point we have discussed, revolt was confined to a limited area and that revolt was spread only a particular area, not all over India. Second, lack of national feeling among the Indians, and given that time Indian peoples were not having the national feelings, and native rulers also supported the British, for example Scindia, Holkar and the Nizam. Lack of able and common leadership, and we were not having the good commander, good leadership. And lack of good and modern weapons, because Britishers were using the good quality of techniques weapons, and we were not having this type of good techniques. Lack of proper organization of the revolt, हमने इसको एक strategy बनाकर नहीं लगा ideology. मन में आया उस हिसाब से rulers ने इसको support किया तो उनका अपना खुद का एक benefit था. अगर वो support कर रहे थे तो इसका मतलब क्या था, rulers वो अपनी territories को बचाने के लिए कर रहे थे. Lack of coordination, सिपाहीज, peasants, जमींदार and other classes. हमारे जितने भी classes थी उन सबके बीच में proper coordination नहीं बन पाया, तो ये भी एक main reason रहा. तो significance इसका क्या रहा, इस 18 रिवोल्ट ऑफ 1857 से ये रिजल्ट निकल के आया कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी काफी बन गई हमारे इंडिया के अंदर. और सेकंड क्या हुआ, हालांकि ये म्यूटिनी ऑफ सोल्जर्स के रूप में स्टार्ट हुआ, बिगेन एज ए म्यूटिनी ऑफ सोल्जर्स, लेकिन जाते जाते बाद में किस में टर्न हो गया, इंटर रिवोल्ट अगेंस्ट द ब्रिटिश रूलिंग जर्नल. नाउ वी विल डिस्कस द नेचर ऑफ द रिवोल्ट, यानी कि किस तरीके का रिवोल्ट था. सम हिस्टोरियंस वर सेइंग it was a military revolt, someone was saying it was the first war of Indian independence. So we will discuss the point, first view, it was a military revolt. What was the reason behind that, why they were saying ki it was a military revolt? For the English historian, yani the English historian say that it was a military revolt which was erupted due to the introduction of Greece. Greece cartridges, the rumor spread that they contained the fat of cows and pigs. ये rumor फैल गया था कि जो Enfield rifle जो लागू introduce की है British army ने, उसके ऊपर किस कारतूस के ऊपर किसकी चर्बी लगी हुई है, cow और pig की. ये historian अपना view दे रहे हैं. So the soldiers revolted. इसीलिए क्या कह रहे हैं कि it was a military revolt क्यों है, क्योंकि इसीलिए soldiers ने क्या किया था, revolt किया, विद्रोह किया. And English historians like the, who is saying ki that was a military revolt? English historians like Sir John Lawrence, Sir James Outram, P.E. Robert. They were saying it was a military revolt. And say that this is uprising lack, or someone is saying, say that this is uprising lack popular support. Only a few rulers took part in it whose kingdoms had been annexed. जैसे Lord Dalhousie ने annex policies adopt की थी. जो अडोप्टेड सन करे वो मतलब क्राउन नहीं दे रहे थे, तो उसके अकॉर्डिंग जो लिए गए थे, कुछ राजाओं महाराजाओं ने अपने मतलब जो जिसके राज्य हड़प किए गए थे उन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ भी लड़ाई लड़ी थी. समवन वो से अनेक्स बाय द ब्रिटिश, द अपराइजिंग वॉज कन्फाइंड टू ए स्मॉल एरिया. हमने पढ़ा जो रिवोल्ट ऑफ 1857 है मेनली कौन से पार्ट में, हाँ, नदन एंड सेंट्रल इंडिया, कन्फाइंड यानी लिमिटेड एरिया में ही स्प्रेड हो पाया ये. एंड इट वॉज सप्रेस क्वाइट इजिली and such it was not a popular rising. इसीलिए कह रहे हैं कि it was a military revolt. ये military revolt था, ये large scale पर spread नहीं हुआ, इसलिए इसको suppress करने में दिक्कत नहीं हुई, यानी कि easily इस revolt को क्या कर दिया गया, suppress कर दिया गया. तो that's why these English historians are saying, John Lawrence, Sir James Outram, P. Robert, it was a military revolt. Military revolt आपको से समझ में आ गया कि क्यों इन्होंने review दिया है, कि इनफील्ड राइफल जो शुरू हुई थी उसके ऊपर जो कार्टेज लगी थी फैट्स. कुछ ये व्यू बता रहे हैं हिस्टोरियन की, ये भी हो सकता है कि उन्हीं रूलर्स ने इसको सपोर्ट किया है जिनके राज्य एनेक्स के ब्रिटिश एम्पायर में मिला लिए गए थे. और क्यों इसको कह रहे मिलिट्री रिवोल्ट था, क्योंकि इट वॉज नॉट इट वॉज स्प्रेड ओनली लिमिटेड एरिया मेनली इन द सेंट्रल एंड द नॉर्दर्न इंडिया. सेकंड व्यू व्हाट दे वर सेइंग, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिया इंडिपेंडेंस. आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट वाज द फर्स्ट व्यू ऑफ it was a military war. Second, first war of Indian independence. Second view कहते हैं कि ये तो क्या था, first war था इंडिया, यानी कि इंडिया की आजादी के लिए लड़ा गया पहला वो युद्ध. और इंडियन राइटर्स लाइक सावरकर, अशोक मेहता, दे आर नॉट एग्री टू दैट पॉइंट. वो इस पॉइंट पे एग्री नहीं है. ये क्या कह रहे हैं कि लाइक सावरकर, अशोक मेहता, कि इट वॉज द फर्स्ट वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस. वाई डू नॉट एग्री विद द अबोव व्यू. ये ऊपर वाले व्यू पे बिल्कुल भी एग्री नहीं है इस चीज के ऊपर.
they call this uprising the first war of independence. Firstly, they say that this revolt could not have spread so suddenly that it not the people's support behind it. ये कह रहे हैं कि अगर ये इतनी जल्दी नहीं फैलता, अगर लोगों को इसमें सपोर्ट नहीं होता तो ये भी कैसे. सेकेंडली, इंस्पायर्ड बाय नेशनलिस्ट आइडियाज बोथ द हिंदूज एंड मुस्लिम्स फॉर टूगेदर अगेंस्ट द ब्रिटिश. इन्होंने क्यों कहा फर्स्ट वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस, क्योंकि इसमें हिंदू और मुस्लिम एक साथ मिलकर लड़े आजादी के लिए, इंडिपेंडेंस के लिए, और वो भी किसके खिलाफ, ब्रिटिश के अगेंस्ट. थर्डली, ए लार्ज नंबर ऑफ पीपल ओपनली सपोर्टेड द सोल्जर्स. लार्ज नंबर ऑफ पीपल यानी कि दे ऑल्सो सपोर्टेड द सोल्जर्स इन ड्राइविंग आउट द ब्रिटिश फ्रॉम इंडिया, ताकि सोल्जर्स के थ्रू ही हो जाए, ताकि हम ब्रिटिशर्स को क्या कर सके, अपने इंडिया से बाहर निकाल सके. फोर्थली, पीपल फ्रॉम ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ इंस्पायर्ड बाय द नोबल आइडियाज ऑफ नेशनलिज्म एंड इंडिपेंडेंस सपोर्टेड देयर रूलर्स अगेंस्ट द ब्रिटिश. तो यानी कि वी हैव डिस्कस नेचर ऑफ द रिवॉल्ट. First view, it was a military revolt. We have discussed what was the reason behind that, why they were saying it was a military revolt. Second view, first war of Indian independence, Indian writers is saying, Savarkar and Ashok Mehta, etc. So we have discussed both these points, first and second views. I hope you understand. Now we will discuss the impact of the revolt of 1857. Impact of the revolt of 1857. Ab hum ye dekhenge ki is revolt ka kya effect hua. And that time, who was the Governor General during that revolt? Lord Canning. Lord Canning was the Governor General. He gave one idea, suggestion. One act should be passed according to that part. In August 1858, one act was passed by the British Parliament. Isme mainly two important suggestion di inhone. Kya changes aaye to iski wajah se? Which put to an end to the rule of the company. And the control of the British government in India was transferred to the British Crown. British Crown का मतलब क्या? British Queen, Emperor के पास चला गया, Empress के पास, Emperor के पास वहाँ पर. तो यानी कि इसके according जो Act बना 1858 के according क्या हुआ? ये question बन सकता है कि मतलब British जो East India Company है उसका rule India के अंदर कब खत्म हुआ? 1858 में. और कौन से Act के through? 1858 Act, British Parliament Act के through. Which put to an end to the rule of the company? और द कंट्रोल, अब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो रूल था इंडिया के अंदर, अब वो किसके हाथों में ट्रांसफर कर दिया गया? ब्रिटिश क्राउन यानी कि ब्रिटिश क्वीन के हाथों में. सेकंड, पोस्ट ऑफ गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया एंडेड. पोस्ट ऑफ गवर्नर जनरल कौन थे उस समय? लॉर्ड कैनिंग. इनकी पोस्ट को क्या कर दिया गया? खत्म कर दिया गया. एंड पोस्ट ऑफ वॉइसरॉय ऑफ इंडिया स्टार्टेड. और जो वॉइसरॉय की जो पोस्ट थी वो क्या कर दी गई? स्टार्ट कर दी गई. ये क्वेश्चन बन सकता है कि हु वॉज द गवर्नर जनरल During the revolt of 1857, Lord Canning. और ये first आ सकता है कि who was the first Viceroy of India? That was the same answer, Lord Canning. Clear? Both two points. यानी कि according to the Act of 1858 क्या हुआ? जो British Parliament Act pass हुआ उसके अंदर जो rule of the company था उसको क्या कर दिया गया? End कर दिया गया. और जो rule था British India का, British government in India का rule करने का जो सिलसिला था किसके पास transfer कर दिया गया? British Queen के पास. Second, जो गवर्नर जनरल की पोस्ट थी उसको एंड कर दिया गया और कौन सी न्यू पोस्ट लागू कर दी? वॉइसरॉय ऑफ इंडिया. तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि हु वाज गवर्नर जनरल ड्यूरिंग द रिवॉल्ट ऑफ 1857? लॉर्ड कैनिंग. एंड देन हु वाज द फर्स्ट वॉइसरॉय ऑफ इंडिया? लॉर्ड कैनिंग. नाउ वी विल डिस्कस द थर्ड पॉइंट. द ब्रिटिश परसुएड द पॉलिसी ऑफ डिवाइड एंड रूल. अब ब्रिटिशर्स ने क्या पॉलिसी अडॉप्ट की? डिवाइड एंड रूल पॉलिसी. अब उन्होंने देखा कि जो 1857 रिवोल्ट है उसमें हिंदू और मुस्लिम्स एक साथ ऊपर लड़ाई लड़ रहे हैं, मतलब रिवोल्ट कर रहे हैं उनके खिलाफ, ताकि ये यूनिटी फ्यूचर में नहीं बन पाए. तो इसलिए उन्होंने क्या किया? हिंदू को उनके खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया और मुस्लिम को हिंदुओं के खिलाफ, आपस में यानी कि दोनों रिलीजन को एक दूसरे के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया. तो इसीलिए उन्होंने कौन सी पॉलिसी अडॉप्ट की? इंडिया के अंदर रूल करने के लिए डिवाइड एंड रूल, ताकि हिंदू और मुस्लिम्स एक साथ आकर लड़ाई नहीं लड़े, रिवोल्ट नहीं करें कोई आगे से. पॉइंट, ब्रिटिश क्रिएटेड द कंसेप्ट ऑफ मार्शियल एंड नॉन मार्शियल रेसेस. अब ब्रिटिश ने एक न्यू कंसेप्ट शुरू किया, मार्शियल एंड नॉन मार्शियल रेसेस. जिन लोगों ने उनको सपोर्ट किया था, जिस एरिया के लोगों ने, उनको तो किसमें रखा उन्होंने? मार्शियल रेसेस में. जैसे द सिख, पठान्स एंड द गोरखास हेल्प द ब्रिटिश टू सप्रेस द रिवोल्ट. यानी कि रिवोल्ट को सप्रेस करने में इनकी हेल्प की.
तो दे काउंटेड इन द मार्शल रेसेस, और जो मार्शल रेसेस में जो उनको क्या बेनिफिट हुआ, दे रिक्रूटेड इन द आर्मी इन द लार्ज नंबर, यानी कि इनको आर्मी में ज्यादा लेवल पर भर्ती किया गया, इन्हों को द सिख पठान एंड द गोरखास, क्यों, क्योंकि इन्होंने इस रिवोल्ट को सप्रेस करने में किसकी हेल्प की थी, ब्रिटिशर्स की। सेकेंड नॉन मार्शल रेसेस, नॉन मार्शल रेसेस में किसको रखा गया, वेयर द रिवोल्ट वॉज स्ट्रॉन्गली, जहां पर रिवोल्ट ज्यादा स्ट्रॉन्ग था, लाइक अवध, बिहार और स्पेशली इन सेंट्रल इंडिया एंड नॉर्दर्न इंडिया एरिया में, तो यहाँ पे क्या किया गया, हियर पीपल वर नॉट रिक्रूटेड, यानी हियर पीपल वर नॉट रिक्रूटेड इन द आर्मी, अलग कर दे भी तुम लोगों ने हमें तो सपोर्ट नहीं किया इसलिए हम तुम्हें आर्मी में भर्ती नहीं करेंगे, बीनो सिख पठान एंड गोरखा ने हमें सपोर्ट किया है इसलिए क्या करेंगे, इनको हम आर्मी के अंदर ज्यादा से ज्यादा भर्ती करेंगे। नाउ वी विल डिस्कस द फिफ्थ पॉइंट, व्हाट वाज द इंपैक्ट ऑफ द रिवोल्ट ऑफ 1857। ए कैबिनेट रैंक मिनिस्टर्स वाज अपॉइंटेड टू मैनेज द अफेयर्स इन इंडिया, यानी कि कैबिनेट रैंक मिनिस्टर्स अपॉइंट की गई इंडिया के अंदर टू मैनेज द अफेयर्स इन इंडिया, यानी कि इंडिया के अंदर जो भी काम काज होगा उसको देख रेख करने के लिए कैबिनेट रैंक बनाएगी, वो किसके रिस्पॉन्सिबल मानी गई, ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल मानी गई, एंड वॉज कॉल्ड द सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया, ही वॉज टू बी असिस्टेड बाय एन एडवाइजरी बॉडी कॉल्ड द इंडियन काउंसिल। डियर स्टूडेंट्स, आवर टॉपिक द रिवॉल्ट ऑफ 1857 कंप्लीटेड। इन द प्रीवियस वीडियो वी हैव डिस्कस सम पॉइंट्स, टुडे वी हैव डिस्कस मैनी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, तो आई रिक्वेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट्स प्लीज वॉच बोथ द वीडियो वेरी केयरफुली एंड लर्न एंड राइट ऑल द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इन योर नोटबुक, एंड आफ्टर दैट यू विल लर्न ऑल्सो वेयर द ब्रिटिश ऑफिसर सप्रेस्ड द रिवोल्ट एंड हु वर द मेन लीडर्स इन आवर कंट्री इन इंडिया सपोर्टेड पर्टिकुलर, यू विल लर्न द प्लेस नेम ऑल्सो, इवन लीडर नेम ऑल्सो एंड इवन डेट ऑल्सो यू विल रिमेम्बर, यू विल लर्न ऑल द रीजन्स, वट वर द रीजन्स बिहाइंड दैट, हु स्टार्टेड द रिवोल्ट and at which place, so I hope you will learn and write all the important points. Thank you.